नमस्कार। मन रखिथे बहुत समय लोक शोया समय घुंगुड़ी हुए कि नहीं ताद्वारा कौन हुए पाखे शोथ लोकर निद डिस्टर्ब हुए। आउ समय समय एमती भी हुए से घुंगुड़ी पर मुहूर्त कौन सी अलग रोग क्रिएट करे। मन रखिथे घुंगुड़ी गोटे रोग आपण एमती भावे जे घुंगुड़ी कौन सी लोक एमती मारी दौची से गोटे रोग जिते आपण नाजल पाथ ब्लॉक हो जाए से जो साउंड आसे आप निश्वास प्रश्वास नेला जो साउंड आसे ताको हम घुंगुड़ी कहू। तो से आपन कौन करेंगे से लोकटी को टे हल्ई देवे तो से निद टे पतला हो सो दैट से उठीजे। आ गोटे जिन मन रखिथे खाइला बेले रसुण आपन टे खाईपर किसी जिन उषुम जिन खाइबे जो बॉडी टे उषुम सो दैट कौन हम टे निद पतला रहा थंडा टे बॉडी कमिज सो दैट आपंकर घुंगुड़ी समस्या कमिज।